तुम ना गली की गुंडी हो, महलों में कैसे पैदा हो गई पता नहीं। अगर मैं इतनी बुरी हूँ तो मत करो मुझसे दोस्ती। दोस्ती करनी किसको है? अब तो साला तुमसे प्यार हो गया है, उसका क्या करूं? मजाक नहीं कर रहा हूं, सच्ची हो गया। लव ये तुम्हारी गोरे रंग वाली शराफत के पीछे बदमाशियां छुपी है ना, उसी में फंसा लिया।